तो दोस्तों इस पीसीबी के अंदर एक छोटा सा फॉल्ट था, उसे हमने रिपेयर कर दिया है। ये सैमसंग की फ्रिज है, अदर आपका कंप्रेसर नहीं चला रही, तो इसको किस तरीके से ठीक किया जाता है वो मैंने उस लॉन्ग वीडियो में बनाई है, उसे जाके विजिट करें और देखें और काफ़ी सारा प्यार दें। कोई भी क्वेश्चन हो कमेंट में पूछें। और इस मॉड्यूल के बारे में भी हमने बताया कि इस मॉड्यूल से हम इस पीसीबी को कैसे रन कराते हैं। ये देख सकते हैं, मैं इसे ऑन कर रहा हूँ। ये देखिए रेड कलर के इंडिकेटर जल चुका है और हमारा कंप्रेसर ऑन हो चुका है। एक छोटी सी दिक्कत थी, उसे आप देख के आराम से समझ जाओगे कि इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है क्या नहीं है। तो जाइए सभी भाई वीडियो को देखें, और वीडियो अच्छे लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना। ओके गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।